माँ भी लगता है यहाँ। किसका है? कुर्बानी के लिए हाँ, कितने में रहेगा? ये इसका रेट है किलो पे आएगा 450 रुपये किलो। लेकिन ये 450? हाँ पलाई पे मेरे पास पलाई पे। कितने किलो का रहेगा? नमस्कार, मैं अरविंद मोरे। मेरा गोट फार्म है वीर गोट फार्म करके, ये अंबरनाथ में है, फार्मिंग सोसाइटी में। और ये अभी नया ओपन किया हमने पलाई पे। ये पलाई के लिए बकरा ईद का कुर्बानी का बोकड़ लेता है। ये अभी मेरे पास ये कुर्बानी का ही बोकड़ है। अच्छा अच्छा, पलाई पे है, पंजाबी। फुल एग्रेसिव लग रहा है ये तो। हाँ, ये aggressive है। तो कैसा है मतलब पलाई का रेट क्या है आपके इधर? पलाई का रेट है 1500 रुपये। 1500 रुपये हाँ, 1500 रुपये महीना। हाँ, महीने। मतलब खस्सी अंडुल का सेम हाँ, क्या अलग? same rate। अरे बाप बाप बाबा, कंट्रोल नहीं होता है ना किससे ये? नहीं, मारता नहीं लेकिन अच्छा, अटड़ी एकदम। हाँ। अच्छा, तो मतलब आप अभी स्पेशलाइजेशन इसमें करोगे? हाँ, इसमें अच्छा सिर्फ पलाई में। अच्छा, पलाई। इसका ज़्यादा जानवर रहेगा उसमें अपन थोड़ा सा अच्छा कम कर देंगे थोड़ा। हाँ। अच्छा देखो भाई, ये ऑफर मतलब 1500 में कोई लेता नहीं है पलाई, हाँ, नहीं लेता कोई। क्योंकि कैसा यानी क्या। फिर भी अपन ऑफर दे रहा है कि 10 जानवर जिसका रहेगा अच्छा, उसको अपन कम कर देंगे। नहीं दूसरे फार्म हाउस में कैसा 2500 हाँ, चालू है 2500, और उसमें भी 2000 कैसा खस्सी का अलग है, अंडुल का अलग होता है। हाँ। अभी आप 1500 भो की, जो कि बहुत अच्छा प्राइस है। खस्सी का और अंडू का सेम रहेगा। हाँ, और उसमें फीमेल का थोड़ा कम है, 1200 रुपये फीमेल का लेते हैं। उसमें सब वैक्सीनेशन सब उसमें आ जाता है ना। सब उसमें आएगा। तो तो पलाई वाला कैसा है इसका प्राइस, कैसा है इसका मतलब क्या है, कैसे किलो पे है कि नग पे ये है? किलो पे आएगा। किलो पे है, कैसा हाँ। किलो? ये जिस भाई का है पलाई वाला, अच्छा, वो जो रेट बताता है वही रेट पे अपन देते हैं। मतलब 450 रुपये किलो रहेगा पंजाबी। 450 रुपये किलो। हाँ। अच्छा, तो अगर हमको अभी किसको खरीद के अगर आपके रखना है तो वो भी हो जाएगा ना? हाँ, तो रख सकते हैं मेरे पास। कुर्बानी तक ना? हाँ, तो यहाँ पे भी यहाँ पे रख सकते हो लोग। अच्छा अच्छा, अभी कितने केजी का है ये? ये अभी 90 केजी का है। मतलब था ये अभी 70 केजी पे आया था अपने पास, लेकिन अभी तो उसने अच्छा ग्रोथ किया। कितना मतलब कितना महीना हो गया? ये अभी उसको 2 महीना हो गया। 2 महीना हो गया, 2 हाँ, महीने 2 में। महीने अच्छा अच्छा है। 2 ढाई महीना हो गया उसको। कितने दांत पे है? दांत ये दिखा, 6 दांत पे है। दांत दिखा देगा जरा। 6 दांत पे। 6 दांत तो जो भी आएगा सब उसको दिखते सब दिखा के सब दोगे ना? पे। हाँ, सब दिखा के दूँगा। तो और कोई बकरे अभी दिखाओगे मतलब? और हाँ, दिखाऊंगा ना। और भी बकरे आएंगे? अच्छा ठीक है, चलो।